नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर भारती मक्कर। स्वागत करती हूं आप सबका आयुरस हीलिंग हब में। फ्रेंड्स, जुलाई का महीना शुरू हो गया है और पूरे देश में बारिश भी शुरू हो चुकी है। और बारिश के, वर्षा ऋतु के शुरू होते ही जो एक सबसे ज्यादा अनचाही चीज सामने आती है वो है वायरल इन्फेक्शंस। किसी को वायरल फीवर हो रहा है, किसी का गला खराब हो रहा है, किसी को कोल्ड कफ हो रहा है, या फिर किसी को डाइजेस्टिव सिस्टम खराब होकर लूज मोशंस हो रहे हैं। इन सब वायरल इन्फेक्शंस की वजह से लोग बारिश का मजा नहीं ले पाते और बल्कि परेशान हो जाते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि हमारे घरों में एक ऐसा पौधा है जिसका अगर हम सही तरह से इस्तेमाल करें तो हम इन वायरल इन्फेक्शन से बच सकते हैं। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ तुलसी की। तुलसी, जिसका पौधा भारत के हर घर में मिलता है, ये सिर्फ एक पूजा के लिए नहीं है, बल्कि आयुर्वेद ने इसमें बहुत सारे औषधीय गुण यानी कि मेडिसिनल प्रॉपर्टीज बताई हैं। तो आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी तुलसी से हमें क्या क्या फायदे हो सकते हैं, कैसे बारिश के दिनों में आप इसे इस्तेमाल करके वायरल इन्फेक्शन से भी बच सकते हैं, और साथ ही वीडियो के एंड में मैं आपको बताऊंगी कि तुलसी का इस्तेमाल करने से सफेद दाग में कैसे बहुत फायदा मिलता है। आइए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तुलसी को आयुर्वेदा में जड़ी बूटियों की रानी यानी कि क्वीन ऑफ हर्ब्स कहा है। ये सिर्फ एक रिलीजियस प्लांट नहीं है, बल्कि भारत में बहुत सारे ग्रंथों में तुलसी का डिटेल में वर्णन किया है और बताया गया है कि इसमें बहुत सारी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज हैं। तुलसी में कुछ ऐसे फाइटोकेमिकल्स पाए जाते हैं जो हमारे लिए बहुत लाभकारी हैं, जैसे कि अर्सोलिक एसिड, रसमैरिनिक एसिड और भी बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट्स जो हमें बहुत फायदा पहुंचाते हैं, जो हमारी इम्यूनिटी को बैलेंस करते हैं, हमें स्ट्रेस से भी बचाते हैं। और इन्हीं वजहों से तुलसी जो है मॉनसून में और भी ज्यादा लाभकारी हो जाती है। आइए समझते हैं कि तुलसी से हमें क्या क्या फायदे होते हैं। नंबर 1, वायरल फीवर। मॉनसून में अगर वायरल फीवर हो जाए तो कई बार ये कई दिनों तक चलता है। अगर आप शुरू में ही एहतियात बरत लें, अगर आप फीवर की शुरुआत होते ही या अगर आपको लगे कि आपके शरीर में थकान है, तो तुलसी के 10-15 पत्ते लें और उसके साथ 4-5 टुकड़े छोटे छोटे अदरक के लें और साथ ही 4-5 काली मिर्च लें। इन सबको आप 2 कप पानी में उबाल लें और तब तक उबालें जब तक पानी 1 कप ना रह जाए, और फिर छानकर इसका सेवन करें। ऐसे सेवन करने से बुखार चला जाएगा। वायरल बुखार आपको लंबा नहीं रहेगा, लेकिन ध्यान रखिएगा अगर आपका बुखार शुरू से ही 100 से ऊपर है तो आप डॉक्टर को दिखा के उनकी सलाह से दवा भी जरूर लें। लेकिन अगर आप शुरुआती तौर पे इसका यूज करते हैं तो डेफिनेटली आपका फीवर ठीक हो जाएगा। नंबर 2, कफ, कोल्ड एंड सोर थ्रोट। बारिश के सीजन में गला खराब होना बहुत ही कॉमन है। ऐसे में अगर आपको गले में खराश शुरू हो रही है, आपको हल्की खांसी भी शुरू हो रही है, तो आप 1 चम्मच तुलसी का रस और 1 चम्मच शहद मिला लें और इसे दिन में 2-3 बार चाटें। ऐसा करने से आपका गला जो है इनिशियली ही ठीक हो जाएगा और आगे चल के आपको लंबा इन्फेक्शन कोई भी नहीं होगा। तो इस तरह से ये एक बहुत ही अच्छी रेमेडी है। नंबर 3, इम्यूनिटी सपोर्ट। अगर आप चाहते हैं कि आप बीमार ना पड़ें, बार बार आपको इन्फेक्शंस ना हो, स्पेशली बारिशों के दिनों में जब इन्फेक्शन के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, तो आप अपनी दिनचर्या में एक छोटी सी हैबिट और ऐड कर सकते हैं ताकि आपको किसी भी तरह की वायरल इन्फेक्शंस की या फीवर की शुरुआत ही ना हो। इसके लिए आप 5-7 तुलसी के पत्तों की रोज सुबह चाय बनाकर पिएं। यानी कि आपको नॉर्मल चाय नहीं पीनी, आपको पानी में 5-7 तुलसी के पत्ते उबालने हैं और फिर उसी को ग्रीन टी की तरह पीना है। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपकी इम्यूनिटी बहुत बेहतर हो जाती है। ये सफेद दाग के लिए भी अच्छा है, जो कि आगे चल के मैं इसके बारे में बताऊंगी, लेकिन साथ ही साथ ये आपको किसी भी तरह के इन्फेक्शन होने से बचाएगा और आपकी इम्यूनिटी को बहुत अच्छा बनाएगा। तुलसी जो है वो इंडाइजेशन के लिए भी अच्छा है। अगर आपको बहुत इंडाइजेशन रहता है तो आप खाना खाने के बाद 4-5 पत्ते तुलसी के चबा सकते हैं और साथ में एक अदरक का टुकड़ा अगर चबा लेते हैं तो इसका असर और भी ज्यादा हो जाता है। इसका सेवन भी आप कर सकते हैं। नंबर 5, स्ट्रेस एंड मेंटल रिलैक्सेशन। बहुत कम लोग ये जानते हैं कि तुलसी को आयुर्वेदा में एडेप्टोजेनिक हर्ब भी माना जाता है, यानी कि यह हमें स्ट्रेस से भी बचाती है। तो इसके लिए आप शाम की चाय की जगह उसको तुलसी की चाय से रिप्लेस करें। अगर रोज शाम में आप तुलसी की चाय पीते हैं तो यकीन मानिए आपका स्ट्रेस छूमंतर हो जाएगा
और आपकी एडेप्टोजेनिसिटी की पावर बढ़ जाएगी। बैड ब्रेथ, कई लोगों के मुंह से बहुत दुर्गंध आती है, यानी कि अच्छी स्मेल नहीं आती। अगर आपके साथ भी ऐसी प्रॉब्लम है तो आप खाना खाने के बाद 2-3 पत्ते तुलसी के चबा कर रखें और इसे थोड़ी देर तक मुंह में चबाते रहें। ऐसा करने से आपकी सांस के साथ या जो आपके मुंह से दुर्गंध आती है वो चली जाएगी। तुलसी बैड ब्रेथ में बहुत अच्छा काम करती है। नंबर 7, इंसेक्ट बाइट एंड ईचिंग। बारिश के दिनों में कई बार हमें कोई ना कोई कीड़ा मकोड़ा काट लेता है और उसके काटने की जगह पर कई बार खुजली होने लगती है। अगर ऐसे आपको कोई रैश या कोई ईचिंग हो रही है तो आप तुलसी के पत्तों की पेस्ट को, जहां डायरेक्ट आपको इंसेक्ट बाइट हुई है वहां पे उस पेस्ट को लगा लें। इससे आपको ईचिंग या किसी भी तरह की परेशानी नहीं होगी और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब बात करते हैं सफेद दाग की। क्या तुलसी सफेद दाग को ठीक कर सकती है? तो जवाब है जी नहीं, क्योंकि एक अकेली हर कोई भी सफेद दाग को ठीक नहीं कर सकती, लेकिन तुलसी सफेद दाग को ठीक करने में बहुत ज्यादा सपोर्ट कर सकती है। अगर आप तुलसी का सेवन डेली करते हैं तो जो मैंने पहले फायदे बताए हैं वो तो आपको मिलेंगे ही, लेकिन साथ ही साथ ये सफेद दाग को भी ठीक करने में मदद करेगी। उसका क्या कारण है? सबसे पहला और सबसे बड़ा रीजन है कि तुलसी में बहुत सारे नेचुरल एंटीऑक्सीडेंट्स हैं और हमारी स्किन में जब ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस होता है जिसकी वजह से मेलानिन नहीं बन पाता, तो तुलसी में नेचुरल एंटीऑक्सीडेंट्स हैं। ये ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करती है जिसकी वजह से हमारे वाइट पैचेस में मेलानिन बनने की शुरुआत होती है। तो तुलसी हमारे स्किन में रंग बनाने में मदद करती है। नंबर 2, जैसे कि मैंने पहले भी बताया कि तुलसी इम्यूनिटी के लिए बहुत अच्छी है। ये एक इम्यूनो मॉड्यूलेटर का काम करती है, हमारी इम्यूनिटी को मॉड्यूलेट करती है। ये सिर्फ इम्यूनिटी को बढ़ाती नहीं है, इम्यून सेल्स ठीक से काम करें उस पर भी काम करती है। तो इसलिए अगर हम तुलसी का सेवन करते हैं तो विटिलिगो जैसे डिजीज में ऑटो इम्यून बैलेंस जो है वो ठीक होने लगता है, ऑटो इम्यून रिस्पॉन्स बॉडी का कम हो जाता है जिसकी वजह से दाग ठीक होने लगते हैं। नंबर 3, जैसा कि मैंने पहले भी बताया है कि तुलसी स्ट्रेस के लिए भी बहुत अच्छी है और सफ़ेद दाग स्ट्रेस से बढ़ता है। और हम ये भी जानते हैं कि जिसको सफ़ेद दाग होता है उनमें से 80 से 90% लोगों को स्ट्रेस तो एसोसिएटेड ही होता है। तो ऐसे में अगर आप तुलसी का लगातार सेवन करते हैं तो आपको बहुत फायदा होगा और सफ़ेद दाग जल्दी से जल्दी ठीक होते चले जाएंगे। तो इस तरह से हमने समझा कि तुलसी बहुत बेनिफिट्स देती है और सफ़ेद दाग में भी बहुत हेल्पफुल है। अब मैं आपको बताऊंगी कि सफ़ेद दाग में अगर आप तुलसी लेना चाहते हैं तो उसको लेने का सबसे अच्छा, सबसे फायदेमंद तरीका क्या है। उसके लिए सबसे अच्छा तरीका है कि आप तुलसी की चाय पिए। आप रोज सुबह खाली पेट अगर तुलसी की चाय लेते हैं तो तुलसी के सबसे ज़्यादा बेनिफिट मिलते हैं। इसको आप इस तरह से ले सकते हैं। अगर आप इस तरह से नहीं ले पाए तो इसकी चाय आप शाम को भी ले सकते हैं या तुलसी के पत्तों को चबा कर भी ले सकते हैं या किसी चीज में मिक्स करके ले सकते हैं। आजकल मार्केट में तुलसी टैबलेट्स या तुलसी के ड्रॉप्स में मिलती हैं, आप उसका भी सेवन कर सकते हैं। लेकिन यहाँ मैं एक और बात बताना चाहूंगी कि हर नेचुरल चीज भी हर इंसान के लिए सूटेबल हो ये जरूरी नहीं होता है। इसलिए अगर आप प्रेग्नेंट हैं, अगर आप ब्रेस्ट फीडिंग करा रहे हैं या आप ब्लड थिनिंग यानी कि खून को पतला करने वाली दवाई ले रहे हैं या किसी क्रॉनिक इलनेस से सफर कर रहे हैं तो आप अपने डॉक्टर से सलाह करके ही तुलसी का सेवन करें। अन्यथा सभी कंडीशंस में तुलसी का सेवन फायदेमंद ही रहता है। तो फ्रेंड्स, आपको पता लगा होगा कि तुलसी का पौधा जितना छोटा है उसके गुण उतने ही ज्यादा हैं। आप मुझे जरूर बताइएगा कि आप में से किसके घर तुलसी का पौधा ऑलरेडी है और आप उसको किस चीज के लिए इस्तेमाल करते हैं। आज का वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगला वीडियो आप किस टॉपिक के ऊपर देखना चाहते हैं ये भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आयुर्वेद अपनाएं, स्वस्थ रहें, खुश रहें। धन्यवाद।